बात बताने जा रहे हैं कि घरों के अंदर अमूमन आजकल सर्दियाँ हैं, जैसे वैसे भी अखरोट पड़े होते हैं या आसपास के आपके करियाने की दुकान से मिल जाते हैं। तो आप को अगर मान लो खांसी हो गई है तो खांसी में क्या करेंगे कि अखरोट का जो अंदर का गुदा होता है उसको गर्म कर लेंगे। गर्म करके जो है उसका पीस के अगर उसको शहद के साथ चाटेंगे तो आपकी खांसी में बहुत सा फ़ायदा करेगा। वो करके देखिए और आप ठीक होते हैं तो करनाल प्लस को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इसके प्रोग्राम देखिए ताकि ऐसे आसान से जो चीज़ें हैं आपको मिलती रहें और घरों में आप ठीक होते रहें।